For more Bollywood gossip, hit the bell icon and never miss an update from Bollywood Spy. बिग बॉस 12 के घर में इस हफ्ते 2 नए वाइल्ड कार्ड एंट्रीज के साथ अब पूरा गेम पलट चुका है, जहां इस हफ्ते के लग्जरी बजट टास्क बीबी पोल्ट्री फार्म के दौरान हर कोई कैप्टंसी के दावेदार बनने की कोशिश में जी जान लगाता नजर आया। वहीं दीपक ठाकुर, मेघा धड़े और सौम्य खान बने कैप्टंसी के दावेदार। बताते चले, दीपक जो पिछले हफ्ते भी कैप्टंसी के दावेदार बने थे, वो लग्जरी बजट टास्क के दौरान जी जान लगाते नजर आए। तो वहीं दूसरी ओर बिग बॉस के घर की नई वाइल्ड कार्ड एंट्री मेघा धड़े भी दीपक को कांटे की टक्कर देती दिखाई दी। अब ऐसे में ये देखना वाकई ही दिलचस्प होगा, दीपक, मेघा और सोमी में से इस हफ्ते बिग बॉस के घर का कैप्टन कौन बनता है। वैसे आपको इस बारे में क्या लगता है, हमें ज़रूर अपनी राय हम नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में बता दीजिए।